आपके पास सैमसंग गैलेक्सी A15 है, M15 है या फिर F15 कोई भी फ़ोन है, तो यहाँ पे आप कीबोर्ड का साउंड कैसे टर्न ऑफ कर सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो भी आप टाइप कर रहे हैं तो एक टक टक का साउंड आ रहा है ना। तो ये जो कीपैड का साउंड है, इसको बंद करने के लिए आप सेटिंग पे जाएंगे, इस टाइप से ऑप्शन आएगा, साउंड एंड वाइब्रेशन पे आपको क्लिक कर लेना है। इसके बाद आप स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पे आपको सिस्टम साउंड का ऑप्शन देखने को मिलता है, सिस्टम वाइब्रेशन का ऑप्शन देखने को मिलता है। आप यहाँ से वाइब्रेशन बंद कर सकते हैं, जैसे कि आपका कीबोर्ड का वाइब्रेशन है यहाँ से बंद हो जाएगा, बैक कर लेंगे। और रही बात साउंड की, तो सिस्टम साउंड है तो यहाँ से कीबोर्ड का साउंड बंद कर लेंगे। यहाँ से कम ज़्यादा कर सकते हैं ऊपर से, ठीक है। बस इतना ही करके आप यहाँ पे बैक कर लेंगे। आप चाहो तो और भी साउंड को कस्टमाइज़ कर सकते हो। अब यहाँ पे आप टाइपिंग करेंगे ना जो भी, तो इसका साउंड नहीं आ रहा है और ना ही वाइब्रेशन आ रहा है, तो इस टाइप से आप इसको मैनेज कर लेंगे। इसी टाइप के इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए आई बटन पे क्लिक कर लेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।